Okay, good morning, everyone. Good morning. If you can see me, hi. If you can hear my voice, say hi. Good morning, everyone. Okay, I can see some children are waving hand. Okay, so I think you have learned last class or last year also. We have learned some of this, right? We were doing this coding class last year also. So it is going to be a continuation from there. But of course, we are meeting after a long break. So I'll just quickly revise in 10 minutes, okay? And then we begin with the new topic. So are we ready, everyone? Excited? Give me a good smile on your face, everyone. Yes, okay, so I'm sharing a screen and we'll quickly revise that which so this thing we are learning and what all things we have learned so far. So I'm sharing my screen, everyone. So till by the time I'm sharing the screen, you all can prepare yourself, like what we have learned last year, what all topics you have learned. So all that thing, you just revise everything in your mind. Okay, everyone. Share a screen. Okay, my screen is visible, everyone. Okay, so if you remember which application we have used last year, even remember from this desktop, can you see? So we have used this Scratch 3 last year. So same application, we are using it again this year. And on that, you can, make so many different complex projects. So last year we could do a basic things on it. So we are going to do many more advanced things on it. Okay. So just quickly revising, this is called as a stage. These characters, what we are selecting on the stage are called as a sprite. Then the background, which you select called as a backdrop, that you can select it from this side. Then all the sprites, whatever you select will be listed over here. We'll have multiple sprites. Not necessary, you can select one or two only. You can select n number of sprite, whatever you want in your project. Then you can change the sprite. You can download also from internet. We'll see that how to do it. Then we have learned this coding blocks. Some of them we have learned it. Some of them we are going to learn it this year. So you can see we have motion palette. Motion palette means everything related to the movement of the sprite. Then we'll have a looks. See, the name itself says that what it is related to. So if you want to change, size of the sprite, so where will you get? You will get that particular block in the looks palette. Okay, so you have to work little smart. You don't need to go everywhere and check where is it related to the size. Then we have a sound palette. You can add a music to your file. Then you have an event block. Event block means we have seen last year that when green flag is clicked, you want something to happen, right? Then some of the game or some of the project starts with the space button in your keyboard. Do you all understand what I'm saying? All the game, what you play in your computer or maybe tab or maybe mobile phone, they have some button. They say, right, in the beginning, ki aapko ye button press karna hai to start the game. Yes, everyone. Same way here also in the project, you can write a program that if you press the, either space button or maybe up arrow key or maybe down arrow key, anything. It is up to your requirement. It's up to your choice what you want to do. Then you have the control palette. If you want to, control some of the blocks for maybe say 5 times or maybe for some number of seconds or maybe some number of like conditions, you can say कि जब तक ये चालू है, टाइमर चालू है, तब तक ये ऑन होना चाहिए और मे बी जब तक पावर है तब तक वो ऑन होना चाहिए. सो इट इज बेस्ड ऑन सम कंडीशन. यू कैन डिसाइड, कंट्रोल मीन्स कब तक वो प्रोग्राम चलेगा. ओके, देन यू हैव द सेंसिंग पैलेट. सम ऑफ देम वी हैव यूज्ड इट लास्ट ईयर. सेंसिंग पैलेट मीन्स यू इन द प्रोजेक्ट, सपोज यू हैव सिलेक्टेड 3 4 डिफरेंट स्प्राइट्स और मे बी यू हैव अ डिफरेंट कलर्स इन द बैकग्राउंड. सो आई यूजिंग दिस एज अ लॉजिक इन योर कोडिंग. When one of the sprite is touching other sprite, something should happen. Okay. Same way, if I give you example, if you have played Subway Surf game, have you played everyone Subway Surf game? You might have played Subway Surf or maybe the Temple Run was there. It was very famous when they started this game. So there, the character is just continuously running on the path. बीच में कुछ भी अगर आता है, if your character is hitting that thing, देन अगर टच हुआ या फिर कुछ पावर आया तो ऑल दिस थिंग इज पॉसिबल. हाउ? हम लोग कोडिंग करते हैं वहां पे कि अगर ये कैरेक्टर ने पावर को टच किया तो देन कैरेक्टर विल मूव फास्टर और मे बी कैरेक्टर विल बी प्रोटेक्टेड विथ एनीथिंग एल्स लाइक दैट. ओके, देन यू हैव द ऑपरेटर पैलेट्स दैट वी आर गोइंग टू लर्न नाउ. मे बी वी आर नॉट यूज इट मच लास्ट ईयर. देन अदर थिंग्स विल लर्न इट. दिस इज दीज आर द एडवांस ब्लॉक्स. विल लर्न इट लेटर ऑन. ओके, स्लोली स्लोली. देन अगर आपको कॉस्ट्यूम चेंज करना है
अपियरेंस चेंज करना है किसी स्प्राइट का, देन यू हैव दिस थ्री टैब ऑन द टॉप. कैन यू सी माई माउस पॉइंटर वेयर इट इज? वी हैव थ्री टैब्स ऑन द टॉप. सो ये फर्स्ट वाला टैब है वो कोडिंग का है, देन सेकेंड वाला टैब जो है वो कॉस्ट्यूम का है. तो अभी यहाँ पे कैट स्प्राइट सिलेक्टेड है, एक ही कॉस्ट्यूम स्प्राइट है हमारे पास, उसके दो कॉस्ट्यूम है. इफ यू सी व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन बोथ द कॉस्ट्यूम, कैन यू सी एवरीवन? पहले वाले में पैर ऐसे है, लेग्स आर लाइक दिस. इन द सेकेंड वन द लेग्स आर लिटिल लाइक दिस. सो इफ यू चेंज कंटिन्यूअसली, व्हाट काइंड ऑफ इफेक्ट इट इज गिविंग यू एवरीवन? अगर आप इसको कंटिन्यूअसली चेंज करोगे कॉस्ट्यूम को प्रोग्राम में, तो आपको ऐसे लगेगा कि वो कैट वॉक कर रहा है, वो चल रहा है. यस, तो सेम वे यहाँ पे दूसरे दूसरे स्प्राइट में सब में अलग अलग कॉस्ट्यूम्स है. सम स्प्राइट विल हैव द डांसिंग कॉस्ट्यूम, वी हैव यूज्ड इट लास्ट ईयर इफ यू रिमेम्बर. सम स्प्राइट हैड अ डांसिंग कॉस्ट्यूम, सो वहां पे सात आठ कॉस्ट्यूम्स थे, हम लोगों ने उसको चेंज किया प्रोग्राम में. देन इफ यू चेंज इट कंटिन्यूअसली, तो इट वॉज लुकिंग लाइक दैट द स्प्राइट वॉज डांसिंग. यस एवरीवन. Then we have the sound palette. You can select the sound of your choice. Right now, if you hear this, this is a by default sprite के अंदर meow sound है. So let's see this. Could you hear this? Yes. So you can change the sound also. See, हर एक game में, हर एक animation आप जो भी बनाते हो, पीछे background में sound होता है, right? So you can change the sound as per your requirement. So are we clear with this basic thing? Last year we have done some of this. So yes, of course, अगर हम लोग वापस use करेंगे तो आपको और थोड़ा better understanding होगा. Again, I'm requesting you. Last year भी बोला था, some schools are not able to do it in the lab, computer lab में नहीं कर पा रहे हो. अगर कर पा रहे हो teachers, तो it is very good. तो बच्चे मेरे साथ करेंगे. अगर नहीं कर पा रहे हो बच्चे, तो please you can just take a note in your book if you want, or maybe you can try to remember. एंड घर पे जाके यू कैन प्रैक्टिस दिस ऑन द योर कंप्यूटर और मे बी ऑन योर टैब. मोबाइल में नहीं चलेगा, प्लीज. अगेन आई एम रिपीटिंग, कंप्यूटर, लैपटॉप और टैब यू कैन ट्राई. ओके, सो इफ यू वॉन्ट टू डू इट ऑनलाइन, वॉट यू कैन डू, आई जस्ट डू ऑनलाइन. अगर आपको करना है तो आपको गूगल क्रोम पे जाना है, डायरेक्टली ऑनलाइन कर सकते हो, और मे बी आप डाउनलोड भी कर सकते हो. सॉफ्टवेयर का नाम क्या है? स्क्रैच है. सो यू हैव टू डू इट ओवर हियर, स्क्रैच डॉट MIT.edu. ये वेबसाइट है. अगर आपके पास नोटबुक या कुछ भी है तो यू कैन नोट इट डाउन, स्क्रैच डॉट MIT.edu. ये वेबसाइट पे जाना है आपको. यहाँ पे आपको ऑनलाइन डाउनलोड करने का भी ऑप्शन है, और आप डायरेक्टली यहाँ पे भी प्रोजेक्ट बना सकते हो. जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करोगे, आपको बहुत अच्छे से सब चीजें समझ में आएंगी. ओके एवरीवन, क्लियर? एंड इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग, प्लीज यू कैन शो मी थम्स अप एंड अ गुड स्माइल ऑन योर फेस. ओके एवरीवन, आपको मे बी थियोरी थोड़ा इतना कंटिन्यूअसली सुन के इतना थोड़ा समझने में टाइम लगेगा, बट आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा साथ में, ठीक है? अगर आपको डायरेक्टली करना है यहाँ पे, तो आप स्टार्ट क्रिएटिंग करके, इफ यू क्लिक ऑन दिस डायरेक्टली, जैसे मेरे लैपटॉप में सॉफ्टवेयर ओपन है, वैसे सेम सॉफ्टवेयर यहाँ पे ओपन हो जाएगा. तो आप यहाँ पे भी कर सकते हो, और ये प्रोजेक्ट को आपको सिस्टम में सेव भी कर सकते हो. क्लियर एवरीबडी? यू कैन डू इट हियर, कैन यू सी इट इज लोडिंग, इट टेक्स टाइम. ओके, तो अगर आप घर पे भी करोगे, इफ इट इज टेकिंग टाइम टू ओपन, लेट इट ओपन, फाइन. क्लियर? कैन यू सी इट इज द सेम सॉफ्टवेयर, बट इट इज ऑनलाइन. क्लियर एवरीबडी? सो कैन गो होम एंड प्रैक्टिस इट, फाइन. Can see the same palettes, everything is given, same costume palette, sound palette, everything is same, nothing is different. So you can do it, practice over here directly online. And how to save it, I'll show you again after at the end of the class. Clear everybody? Okay, so now let's start. Okay, so now today what are we going to do? First I will show you that, and then we begin with that. Now I'm showing you what is the final output. What are we going to do today? Yeah. Okay. So syllabus mein aapne padha hi hoga. Do you know what is kg? See, I've written kg over here. That means it's kilogram. Kilogram aapko sabko pata hai. What is kilogram? Okay. Gram aapko pata hai. Unit hai ye sab. Measurement ke unit hai. आपकी हाइट आप कैसे मेजर करते हो? आप बोलते हो ना, मेरी हाइट 4 feet है, 5 feet है, और मे बी आप सेंटीमीटर में भी बोलते रहोगे, मेरी हाइट 140 सेंटीमीटर है, 150 सेंटीमीटर है. इट कैन बी एनीथिंग, यूनिट कुछ भी हो सकता है. अगर आपके घर पे दूध आता है, तो दूध आप कैसे मेजर करते हो?
किलो में बोलते हो क्या आप 1 kg मिल्क लेके आना? नो, इट्स नॉट लाइक दैट. यू जस्ट से ml, हाउ मेनी लीटर और मिली लीटर यू वॉन्ट. ओके, इफ इट इज 1/2 लीटर, 1 लीटर, 2 लीटर, लिक्विड लीटर में मेजर करते हैं. हाइट वगैरह हम लोग सेंटीमीटर, मीटर, इंचेस, फीट, डिफरेंट यूनिट्स रहते हैं. नाउ ये सब यूनिट के बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन है. ओके, अब ये किलोग्राम एंड ग्राम के बीच में क्या यूनिट है, में डिफरेंस है? फर्स्ट अंडरस्टैंड दैट किलोग्राम बड़ा यूनिट है, ग्राम छोटा यूनिट है. ओके, तो छोटे यूनिट को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे कुछ नंबर के साथ, तब जाके वो बड़ा यूनिट बनेगा. ओके, नो सॉरी, डिवाइड करेंगे तब जाके बड़ा यूनिट बनेगा. ओके, तो अगर हम लोग 1000 ग्राम से 1000 ग्राम को केजी में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे? 1000 ग्राम इज इक्वल टू 1 kg. जस्ट नोट इट डाउन इफ यू वॉन्ट, और मे बी यू रिमेम्बर इट. ओके, 1000 ग्राम इज इक्वल टू 1 kg. ओके, केजी इज अ बिगर यूनिट. तो अगर हम लोग बोलते हैं मेरे पास 1000 ग्राम एप्पल है, तो दैट इज इक्वल टू 1 kg एप्पल. ओके, 1 किलो एप्पल है. क्लियर एवरीवन? सो यहाँ पे किलोग्राम टू ग्राम और ग्राम टू किलोग्राम, सो ये बनाने का पर्पज ही वही है कि हम लोग जस्ट यू नो इजीली कन्वर्ट कर पाए. बट अगर वो 1000 है तो इजी है कन्वर्ट करना 1 kg. अगर वो 2000 है तो इजी है कन्वर्ट करना 2 kg. बट व्हाट इफ समबडी सेज आई हैव यू नो 1927 ग्राम, देन यू विल गेट कंफ्यूज, राइट? दैट हाउ मेनी केजी इट इज. सो वी हैव हैबिट, यू नो वी आर इन टेक्नोलॉजी वर्ल्ड, सो वी हैव हैबिट ऑफ डायरेक्टली कन्वर्टिंग, यू नो वी डायरेक्टली कन्वर्ट एवरीथिंग ऑनलाइन. अगर कुछ भी चेक करना है, अगर पता नहीं है क्या यूनिट में आएगा, तो वी जस्ट गो ऑनलाइन एंड वी जस्ट डू इट, राइट? वी जस्ट चेंज द यूनिट व्हाट एवर यू वॉन्ट टू चेक. अगर आपको पता नहीं है, आपको इतना पता है मेरी हाइट 4 फीट है, बट समबडी सेज योर हाइट इज इन सेंटीमीटर, यू डोंट नो, सो व्हाट विल यू डू? यू विल जस्ट गो टू द ऑनलाइन, यू विल जस्ट टाइप इट, 4 फीट इज इक्वल टू हाउ मेनी सेंटीमीटर, आपको डायरेक्टली आंसर मिल जाएगा. सेम चीज हम लोग यहाँ पे बना रहे हैं. ये जस्ट वन लेआउट है. आपको घर पे जाके कुछ और भी ऐड करना है, डेफिनेटली इसमें आप कर सकते हो. ओके, बट आपको यूनिट का कन्वर्जन पता होना चाहिए. दैट्स इट. क्लियर एवरीबडी? यू शुड नो द कन्वर्जन बिटवीन दोज यूनिट. सो हियर आई, एज आई सेड, लाइक 1000 ग्राम इज इक्वल टू 1 kg. सो देन यू कैन राइट द प्रोग्राम अकॉर्डिंगली ऑन द बैक साइड. नाउ दिस इंचीज एंड सेंटीमीटर, इंचीज एंड सेंटीमीटर ऑल्सो हैज अ रिलेशन इन बिटवीन. 2.54 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 1 inch. ओके, देन इवन एंड ऑड. इवन एंड ऑड क्या है? इफ यू नो दिस इवन नंबर एंड ऑड नंबर, यू मस्ट हैव लर्न इन द मैथमेटिक्स. इवन नंबर्स आर डिविजिबल बाय 2, एंड आफ्टर डिवाइडिंग 2 द रिमाइंडर शुड बी इक्वल टू 0. डिवाइड आपको पता है सबको, डिवाइड करने के बाद जो रिमाइंडर नीचे जो नंबर बचता है वो 0 होना चाहिए. उसका मतलब होता है कि वो 2 से डिवाइड हो सकता है, मतलब वो इवन नंबर है. एग्जाम्पल 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, all these are even numbers. Odd numbers क्या होता है? जो डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर 0 नहीं होगा, मतलब 1, 3, 5, 7, 9, 11, these are the odd numbers. काफी लोगों को easily click नहीं होता है. अगर आपको randomly teacher भी class में पूछेगी, आप भूल जाओगे. तो यू कैन जस्ट डायरेक्टली मेक अ कैलकुलेटर, यू कैन डू अ स्मार्ट वर्क, राइट? बिकॉज यू नो द टेक्नोलॉजी. सो हम लोग इसको बनाने वाले हैं. ओके, प्रोग्राम करके बनाना है हमको. तो देखो कैसे वर्क करता है. अभी मैं क्लिक कर रही हूँ. अगर आई डोंट नो, लाइक यू नो आई डोंट नो 57 कौन सा नंबर है, तो मैं यहाँ पे आपको नीचे दिख रहा है एक टैब आ रहा है, तो 57 यहाँ पे टाइप कर सकती हूँ मैं. एंटर की प्रेस करना है, वो बता रहा है ऑड नंबर है. ठीक है, सपोज आपको कोई नंबर है 86, नहीं पता है इवन नंबर है ऑड नंबर है, टाइप किया, इट सेज इवन नंबर बिकॉज 86 इज डिवाइडेड बाय 2, इट्स पॉसिबल. नाउ इंचीज टू सेंटीमीटर, अगर इफ यू वांट टू कन्वर्ट एनीथिंग, सो लेट्स सी 1 inch कितना सेंटीमीटर होता है. तो मैं यहाँ पे 1 टाइप कर रही हूँ, यू कैन सी 2.54 सेंटीमीटर. सेम वे इफ यू वांट टू कन्वर्ट सेंटीमीटर टू इंचीज, तो सपोज मुझे किसी ने बोला मेरा हाइट है 140 सेंटीमीटर, तो इंचेस में इट इज 55.11 inches. ओके, सो दिस इज हाउ यू कैन कन्वर्ट इट. अभी ये पूरा प्रोग्राम किया है हम लोगों ने बैक एंड में. क्लियर एवरीवन? लेट्स सी दिस आल्सो, ग्राम टू केजी. इफ समबडी सेज आई हैव 1150 ग्राम ऑफ एप्पल, दैट मींस इट इज 1.15 kg एप्पल. क्लियर एवरीबडी? सो लेट्स मेक दिस.
will see slowly, slowly. If you have a notebook, you can note it down. If you do not have, just try to listen carefully. You'll understand much better. Same program ye hai. Sirf sab mein alag alag unit use karna hai. Clear? Now, do we need this cat sprite? No, we do not need it. So we'll delete it like this. Click on that sprite. Yahan pe delete button aayega. Delete kar do usko. Abhi humko button sprite chahiye. You can make it however you want. To abhi dekho kaise karna hai. Hum logon ne last year seekha hai. But again, I'm revising it slowly so that you can either note it down or maybe you can remember it. Okay? Now, sprite banana hai. To we will not go here in the backdrop. See, यहाँ पे बच्चे बहुत बार कंफ्यूज हो जाते हैं. दिस इज द बैकग्राउंड, दिस इज द स्प्राइट. सो आपको स्प्राइट में जाना है. अभी आपको पहले हमारे पास बटन ऑलरेडी है, तो हम लोग क्या करेंगे, वी विल नॉट वेस्ट टाइम आइदर इन ड्रॉइंग और मे बी यू कैन डायरेक्टली टेक अ बटन. तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले देखो यहाँ पे चूज स्प्राइट में जाएंगे. तो वहां पे जाना है आपको चूज स्प्राइट. अभी यहाँ पे जाके हम लोग डायरेक्टली बटन सिलेक्ट करेंगे. वो लोड हो रहा है. यहाँ पे जाना है आपको, अल्फाबेटिकली सब स्प्राइट मिल जाएंगे. ओके, सो यू जस्ट गो हियर, स्लोली स्लोली स्क्रॉल डाउन. इट्स लोडिंग, वन मिनट. या सो यहाँ पे कैन यू सी अल्फाबेटिकली ही है. तो बटन यहाँ पे ही है हमारे पास, बी वाला ब्लॉक. तो अलग अलग टाइप के बटन है, आपको जो भी चाहिए आप सिलेक्ट कर सकते हो. पहले हम लोग वो चार बटन बना लेंगे, ग्राम टू किलोग्राम, किलोग्राम टू ग्राम वाला. सो ये वाला बटन मैं सिलेक्ट कर रही हूँ बिकॉज वो थोड़ा लंबा मैसेज है. सो आई विल प्रिफर हॉरिजॉन्टल बटन. ओके, लंबा बटन यू हैव टू सिलेक्ट बिकॉज द मैसेज विच यू हैव टू टाइप इन साइड इट्स लिटिल बिगर. ये बटन, एक बटन लेंगे हम लोग, इसको यहाँ पे रख देंगे. पहले प्लेस कर दो जहां पे भी रखना है. फाइन, अभी इसके डुप्लीकेट बना लेंगे. वी नीड फोर बटन्स, राइट, लाइक दिस. सो डुप्लीकेट कैसे बनाना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है माउस से, देन डुप्लीकेट करो. वी नीड टू मोर बटन्स, राइट क्लिक डुप्लीकेट, वन मोर टाइम राइट क्लिक एंड डुप्लीकेट. सो जस्ट प्लेस ऑल द बटन्स इन ऑर्डर. हाउएवर यू वांट यू कैन प्लेस इट. ओके, इट इज अप टू यू. नाउ अभी फर्स्ट बटन कहाँ पे है, पहले यह फर्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे. कैन यू सी व्हेन आई क्लिक ऑन दैट बटन, द बटन इज गेटिंग हाइलाइटेड ओवर हियर. वो हाइलाइट हो रहा है, तो हम लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे. मुझे पता है ये वाला मेरा फर्स्ट बटन है. नाउ व्हाट मैसेज आई वांट टू टाइप इन दैट फर्स्ट बटन, आई विल से किलोग्राम टू ग्राम, व्हाटएवर यू वांट यू कैन टाइप इट. ओके, सो टाइप करने के लिए पहले यहाँ पे हम लोग कोडिंग में थे, तो हम लोग कॉस्ट्यूम में जाएंगे. यहाँ पे इफ यू सी यू हैव द टेक्स्ट वाला ऑप्शन. सो यहाँ पे जाके हमको टेक्स्ट सिलेक्ट करना है पहले, फिर यहाँ पे जाके कलर चेंज करेंगे. आपको कौन सा कलर का टेक्स्ट चाहिए, अभी बैकग्राउंड ब्लू कलर है, तो आप ऐसा कोई कलर सिलेक्ट करो कि जो आपको प्रॉपरली यू नो क्लियरली विजिबल होना चाहिए, रीडेबल होना चाहिए. सो कैन सिलेक्ट द डार्कर रेड शेड और समथिंग लाइक दैट, और मे बी ब्लैक कलर ऑल्सो फाइन यू वॉन्ट. देन क्लिक ओवर हियर. पहले क्या किया मैंने, टेक्स्ट टूल सिलेक्ट किया, फिर मैंने कलर चेंज किया, फिर यहाँ पे बटन पे आके मैंने क्लिक किया. अगर थोड़ा ऊपर नीचे क्लिक होता है तो इट इज ओके, आई विल शो यू हाउ टू एडजस्ट द टेक्स्ट. ओके, अभी बहुत लंबा मैसेज नहीं टाइप करेंगे हम लोग, पूरा स्पेलिंग नहीं टाइप करेंगे, किलोग्राम ऐसे करके सिर्फ के जी टाइप करेंगे, के जी टू ग्राम. ओके, नाउ सी यहाँ पे लिख दिया हम लोगों ने, उसके बाद एक बार साइड में आउटसाइड वन टाइम क्लिक करो, फिर इसको यहाँ पे ड्रैग करके हम लोग प्लेस कर सकते हैं कहीं पे भी आपको चाहिए वैसे सेंटर में. कैन यू सी माय टेक्स्ट आर फिटिंग प्रॉपरली इनसाइड द बटन. अगर आपके टेक्स्ट थोड़े बड़े हैं, छोटे करने हैं या फिर बड़े करने हैं, तो यू कैन ड्रैग इट लाइक दिस और ड्रैग इट इनसाइड हाउएवर यू वांट. समझा सबको, टेक्स्ट ऐसे सिलेक्ट करके प्रॉपरली फिट कर देंगे. तो ये हो गया हमारा किलोग्राम टू ग्राम वाला बटन. अभी दूसरा बटन जो है वो चेक करते हैं कहाँ पर है हमारा ये वाला दूसरा बटन. ये वाला जो बटन है इसके नीचे हम लोग, ये वाला बटन है मेरा. ओके, तो इसके अंदर क्या लिखना है, ग्राम टू किलोग्राम. सो हम लोग वापस टेक्स्ट और ये कलर ऑलरेडी सिलेक्टेड है, सिर्फ यहाँ पे क्लिक कर देंगे. अभी लिखेंगे ग्राम टू किलोग्राम, वापस क्लिक करो बाहर एक बार, इसको ड्रैग करके सेंटर में सेट करो. ओके, इफ यू वॉन्ट
reduce the size of the text, you can definitely do it. Can you see everyone over here? Like this. समझ आए सबको? पक्का? ओके okay. उसके बाद अभी यहाँ पे हम लोग लिखेंगे इंचेस टू सेंटीमीटर. तो अभी ये वाले बटन पे जाएंगे, यहाँ पे वापस सिलेक्ट लिखेंगे हम लोग इंच टू सेंटीमीटर. अभी थोड़ा साइड में है तो क्या करना है देखो, क्लिक करेंगे इसको ड्रैग करके, यू कैन प्लेस इट वेयर एवर यू वॉन्ट. फाइन. नाउ द नेक्स्ट बटन वी विल बी राइटिंग सेंटीमीटर टू इंचेस. इसको भी सेंटर में प्लेस कर देंगे टेक्स्ट को. ठीक है क्या एवरीवन? लाइक दिस यू मेक द फोर बटन्स. अभी लास्ट वाला बटन जो है सेंटर में ऑड इवन का, यू कैन ड्रॉ इट आल्सो, और मे बी हम लोगों ने अभी जो किया है, यू कैन सिलेक्ट द बटन और उसके अंदर आप सिर्फ टेक्स्ट लिख सकते हो. बट हियर आई विल शो यू टू ड्रॉ इट. ओके, सो हाउ टू ड्रॉ इट फ्रॉम द बिगिनिंग, गो हियर ऑन द स्प्राइट पार्ट. सेकेंड ऑप्शन इज पेंट ऑप्शन. That means you can paint it directly from the beginning. Okay? So paint करने के लिए हम लोग rectangle, square, आपको जो भी shape का चाहिए वो बटन आप बना सकते हो. I want to write it rectangle shape because even an odd थोड़ा लंबा message है. तो हम लोग rectangle tool लेंगे. आपको border कौन सा color का देना है, अंदर कौन सा color fill करना है. If you read over here, आपको सब समझेगा. Fill मतलब अंदर कौन सा color fill होगा. See, अगर मैं rectangle draw करूंगी यहाँ पे तो क्या होगा, वो अंदर color fill करके आ रहा है. तो डोंट वरी, हम लोग निकाल भी सकते हैं अंदर की फिलिंग को. यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप कैन यू सी द क्रॉस लाइन, दैट मीन्स नो कलर फिलिंग. समझा सबको? अभी अगर आपको आउटलाइन देना है तो अभी यहाँ पे आउटलाइन में जाना है. आपको कौन सा कलर देना है आउटलाइन में, यू कैन चूज दैट कलर ऑफ योर चॉइस. अभी आउटलाइन कितना थिक चाहिए आपको, अभी कैन यू सी द बटन इज कमिंग ऑन द स्क्रीन. अभी दिस इज माय आउटलाइन. आपको कितना थिक आउटलाइन चाहिए, यू कैन डिसाइड इट. सी लाइक दिस बटन, देन वी कैन चेंज द पोजीशन. अगर आपको अंदर भी थोड़ा लाइट शेड कलर फिल करना है तो यू कैन डू इट लाइक दिस. लेट्स सी, इफ यू वांट टू मेक बटन लाइक दिस, यू कैन डू योर क्रिएटिविटी हाउएवर यू वांट. अभी बटन हमारा ये सब बन के हो गया. अभी अंदर हमको मैसेज भी टाइप करना है तो क्या करेंगे, टेक्स्ट टूल लेना है आपको. कौन सा कलर का टेक्स्ट लेना है, यू कैन सिलेक्ट दैट कलर. से वी आर राइट यूजिंग द ब्लैक कलर ओनली. देन वी विल राइट डाउन इवन एंड ऑड. तो आपको इवन ऑड जो भी मैसेज है वो यहां से आपको मिल जाएगा. ओके, सी वी विल मेक द टेक्स्ट लिटिल स्मॉलर. या सी, सो दिस इज हाउ यू कैन डिजाइन योर ओन बटन ऑल्सो. Are we clear till here, designing part and the writing text part, everyone? Okay, fine. Now, how to select the background? Okay, so for the background, what we will do? See, background already हमारे पास plain है. If you want to keep it plain, it's your choice. अगर आपको background में कोई color देना है तो क्या कर सकते हो, यहाँ पे जाके directly पे see buttons है, text है, तो आप colorful background तो नहीं select कर सकते. ये सब टेक्स्ट वाले डिजाइन वाले बैकड्रॉप तो सिलेक्ट नहीं कर सकते. तो आई वुड सजेस्ट आइदर कीप इट प्लेन बैकग्राउंड, और मे बी यू कैन जस्ट गिव अ प्लेन कलर, लाइट प्लेन कलर ऑन द बैकग्राउंड. सो बैकड्रॉप में जाना है, यू कैन जस्ट से पेंट योर बैकग्राउंड. हमको कुछ भी पेंट करना नहीं है, सिर्फ चाहिए तो यू कैन यू नो जस्ट फिल द कलर. एक रेक्टेंगल ड्रॉ करो और फिल कर दो कलर. तो अभी क्या करेंगे देखो, रेक्टेंगल टूल लेंगे, नो आउटलाइन. पहले हम लोग रेक्टेंगल ड्रॉ कर देंगे. एक कैन जस्ट ड्रॉ अ रेक्टेंगल, और अगर आपको बैकग्राउंड में जो भी कलर चाहिए कि आपको अभी, कैन जस्ट सिलेक्ट द कलर ऑफ योर चॉइस, मे बी अ लाइट शेड. ओके, ऑफ कोर्स गो फॉर द लाइट शेड. यू कैन जस्ट ट्राई सी दिस, और मे बी एनी अदर कलर ऑफ योर चॉइस. सो दिस इज हाउ यू कैन जस्ट ड्रॉ अ स्मॉल रेक्टेंगल, आई मीन अ बिग रेक्टेंगल ऑन द बैकग्राउंड, एंड कैन जस्ट फिल द कलर. दैट्स इट, इट्स वेरी सिंपल. क्लियर टू हियर इन द डिजाइनिंग पार्ट? आप कोई भी प्रोजेक्ट करते हो, प्लीज बिगिनिंग में यू जस्ट हैव टू यू नो सेट द कलर एंड द लेआउट एंड एवरीथिंग, उसके बाद गो फॉर द प्रोग्रामिंग. आर वी क्लियर टिल हियर? ओके, नाउ व्हाट वी विल डू फ्रॉम हियर, हियर वी हैव टू राइट अ प्रोग्राम. अभी मुझे प्रोग्राम क्या करना है, एक एक बटन का प्रोग्राम करना है.
तो सबसे पहले हम लोग ऑड एंड इवन का प्रोग्राम करेंगे, ओके? ऑड एंड इवन बटन का प्रोग्राम करेंगे। ऑड एंड इवन में क्या होता है, हम लोग को डिवाइड करना है बाय टू, एंड अगर रिमाइंडर जीरो है दैट मींस इवन नंबर है, ये लॉजिक है, ओके? अगेन आई एम रिपीटिंग द लॉजिक। वॉट एवर नंबर यूजर एंटर्स, अगर सपोज मुझे नंबर चेक करना है 37, 37 डिवाइड हो सकता है या नहीं हो सकता है, तो उसके लिए क्या करेंगे, 37 शुड बी डिवाइडेड बाय 2। अगर हम लोग 37 को 2 से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर बचेगा, यस, वन रिमाइंडर बचेगा, तो वो इवन नंबर नहीं है, दैट मींस वो ऑड नंबर है। तो हम लोग सेम लॉजिक यहाँ पे अप्लाई करेंगे, ओके? तो अभी ये प्रोग्राम कब होना चाहिए, जब कोई भी बटन, हम जो भी बटन के ऊपर क्लिक करेंगे वो प्रोग्राम होना चाहिए। तो उसके लिए इवेंट ब्लॉक क्या आएगा, व्हेन दिस स्प्राइट क्लिक्ड, व्हेनेवर यूजर इज क्लिकिंग ऑन दिस स्प्राइट, पर्टिकुलर स्प्राइट, वो एक पर्टिकुलर स्प्राइट का ही प्रोग्राम है। यहाँ पे हम लोग ग्रीन फ्लैग नहीं यूज कर सकते, क्योंकि ग्रीन फ्लैग यूज करेंगे तो यहाँ पे 5 बटन है, तो सब बटन का अलग अलग प्रोग्राम है ना, वो सबका साथ में प्रोग्राम नहीं चलेगा, ओके? तो उसके लिए अभी हम लोग क्या करेंगे, व्हेन दिस स्प्राइट इज क्लिक वाला बटन यूज करेंगे फॉर द इवेंट पैलेट। अभी इसके नीचे मैंने क्या लॉजिक बोला, आपको डिवाइड करना है 2 से एंड रिमाइंडर चेक करना है, तो उसके लिए बहुत ही सिंपल लॉजिक है यहाँ पे। बट उसके पहले आपको यूजर को पूछना भी पड़ेगा, राइट, कि आपको कौन सा नंबर चेक करना है। व्हेन आई वाज चेकिंग, मुझे यहाँ पे एक नीचे बॉक्स आ रहा था, तो वो कैसे आ रहा था, यहाँ पे सेंसिंग पैलेट में हमारे पास ऑप्शन है आस्क क्वेश्चन, तो अभी यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन पूछने का ऑप्शन है, वो पूछेंगे। अभी क्या क्वेश्चन पूछना है हमको यहाँ पे, यू हैव टू टाइप इट, एंटर नंबर, ओके? आई एम जस्ट राइटिंग अ शॉर्ट क्वेश्चन, जस्ट एंटर अ नंबर, हमको जो भी नंबर चेक करना है, वी जस्ट हैव टू आस्क यूजर टू एंटर दैट नंबर, दैट्स इट। एंटर नंबर एंड वेट मतलब क्या, जब तक वो यूजर वो नंबर एंटर नहीं करेगा उसके नीचे, तब तक प्रोग्राम स्टार्ट नहीं होगा, क्लियर? फाइन, नाउ लेट्स सी व्हाट टू डू नेक्स्ट। अभी उसके बाद क्या करना है, हमको चेक करना है डिवाइड करने के बाद यू नो रिमाइंडर बचता है कि नहीं बचता है। उसके लिए हमारे पास ऑपरेटर ब्लॉक में जो भी मैथमेटिकल डिविजन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, आपको जो भी करना है, कंपेयर करना है कौन सा नंबर बड़ा है छोटा है, वो सब चीजें आपको ऑपरेटर ब्लॉक में मिल जाएगा। आर वी क्लियर? ओके, नाउ इन द ऑपरेटर ब्लॉक इफ यू स्क्रोल डाउन लिटिल बिट, यू विल गेट द ब्लॉक कॉल्ड एज अ मॉड। दिस मॉड मीन्स मॉड्यूलस। मॉड को क्या बोलते हैं, मॉड्यूलस बोलते हैं। क्या मिलेगा हमको इससे, रिमाइंडर मिलेगा डायरेक्टली, व्हाट यू विल गेट इट, रिमाइंडर। सो व्हिच नंबर डिवाइडेड बाय व्हाट नंबर, सो दैट यू हैव टू राइट डाउन ओवर हियर। अभी यूजर जो भी नंबर यहाँ पे एंटर करेगा वो कहाँ पे जाके स्टोर होगा, वो आंसर यहाँ पे कैन यू सी, आंसर करके कुछ है, मैंने आपको फिलहाल अभी ऑन किया है। अभी यहाँ पे कैन यू सी ऑन द स्क्रीन, देयर इज नथिंग इनसाइड इट बिकॉज वी हैव नॉट टेकन एनी नंबर फ्रॉम द यूजर, राइट, टिल नाउ। सो अभी आंसर अंदर ब्लैंक, एक ऑलरेडी एक वेरिएबल बना हुआ है आंसर का, तो अगर आप वहां पे जो भी क्वेश्चन पूछते हो, यूजर जो भी आंसर आपको देगा वो वहां पे जाके सेव हो जाएगा, वो डेटा वहां पे सेव हो जाएगा, ठीक है? क्लियर एवरीवन? अभी जो भी आंसर यू, मतलब मैंने सपोज एग्जाम्पल लिया था नंबर 37 का, राइट, तो वो नंबर यहाँ पे आंसर में जाके सेव हो जाएगा, बिकॉज आंसर तो हर बार अलग अलग रहेगा। एनी बडी कैन एंटर एनी नंबर, ओके? सो वट एवर नंबर यू हैव एंटर दैट विल बी स्टोर्ड इन साइड दी आंसर वेरिएबल, नाउ दैट डिवाइडेड बाई टू, सो वो टू वी हैव टू राइट डाउन मैन्युअली। सी यहाँ पे आप 37 नहीं लिख सकते हो, कैन यू राइट 37 मैन्युअली, नॉट श्योर ना, एवरी टाइम यूजर 37 नंबर ही थोड़ी चेक करेगा, नॉट श्योर, सो दैट्स वाई वी हैव टू पुट आंसर वेरिएबल ओवर देयर। वेरिएबल का मतलब क्या होता है, डिफरेंट नंबर, एवरी टाइम नंबर विल बी चेंजिंग बिकॉज वट एवर नंबर इज एंटर्ड बाय द यूजर दैट वी हैव टू चेक। अभी मैंने डिवाइड बाय टू किया, नाउ आई हैव टू कंपेयर वो रिमाइंडर इज इक्वल टू जीरो है या नहीं है, ओके? सी आई एम नॉट पुटिंग दिस प्रोग्राम एनी वेयर ओवर हियर बिकॉज फर्स्ट वी आर मेकिंग अ लॉजिक, वो लॉजिक बनाने के बाद कहाँ पे रखना है आई विल टीच यू, ओके? अभी इसको हमको कंपेयर भी तो करना है, राइट, वो रिमाइंडर जीरो है या नहीं है, तो अगेन कंपेयर करने के लिए विल गेट द ब्लॉक इन साइड दी ऑपरेटर पैलेट, यानी सी दी इक्वल टू वाला ब्लॉक यहाँ पे, ओके? इक्वल टू किसके साथ कंपेयर करना है, जीरो के साथ, तो वी विल राइट डाउन जीरो ओवर हियर, क्लियर? नाउ व्हाट, यहाँ पे क्या आएगा, इसका जो भी आंसर मिल रहा है हमको हम लोग उसको कंपेयर कर रहे हैं, तो ये पूरा ड्रैग करके इसके अंदर लेके जाना है। तो आप कैसे ड्रैग करके लेके जाओगे, व्हेन यू ड्रैग इट यूजिंग योर माउस पॉइंटर,
यहाँ पे आपको व्हाइट कलर का हाईलाइट आ जाएगा। जैसे ही आप वो ब्लॉक को लेके जाओगे, व्हाइट कलर का आउटलाइन आ जाएगा, छोड़ दो, ऑटोमेटिकली उसके अंदर फिट हो जाएगा। क्लियर एवरीवन? अगेन आई एम शोइंग यू, यू ड्रैग दिस ब्लॉक एंड प्लेस इट इनसाइड लाइक दिस। क्लियर? अभी ये मेरा लॉजिक बन गया। नाउ दिस ब्लॉक आई कैन नॉट फिट हियर, राइट? इट इज इट स्नैपिंग बिटवीन दिस? नो, इट्स नॉट पॉसिबल। तो ये लॉजिक कहाँ पे आएगा? इफ एल्स ब्लॉक के अंदर, क्योंकि यहाँ पे दो कंडीशन है, नंबर इवन भी हो सकता है, नंबर ऑड भी हो सकता है। तो अभी यहाँ पे दो ऑप्शन है, इफ एल्स वाला ब्लॉक है, हम लोग पहले वो ब्लॉक ले लेंगे। अभी यहाँ पे आपको हेक्सागोन शेप दिख रहा है, तो जो भी लॉजिक कभी भी रहेगा वो मेजोरिटी ऑफ द टाइम हमारा हेक्सागोन शेप में ही रहेगा। सो यू जस्ट ड्रैग दिस लॉजिक एंड प्लेस इट ओवर हियर। कैन यू सी द व्हाइट कलर बॉर्डर इज कमिंग अगेन? यस। सो यू हैव टू प्लेस योर दिस लॉजिक इनसाइड दैट, ऑटोमेटिकली योर ब्लॉक विल एक्सपांड। ओके, आपका कोड अगर बड़ा है, जूम इन जूम आउट आप कर सकते हो। यहाँ पे वी हैव ऑप्शन ऑफ जूम इन जूम आउट। ओके, क्लियर एवरीबडी? अगेन प्लेस वेर एवर यू वॉन्ट। नाउ अगेन आई एम रिपीटिंग द लॉजिक। हम लोग यूजर को पूछ रहे हैं एंटर द नंबर, व्हाट इज द नंबर, देन वी आर यूजिंग दिस लॉजिक, एंड देन बेस्ड ऑन दिस लॉजिक व्हाट एवर आंसर यू गेट इट, यू हैव टू राइट द प्रोग्राम ओवर हियर, वेदर इट इज ऑड नंबर और इवन नंबर। अभी इफ के अंदर क्या आएगा? इफ माई आंसर इज डिवाइडेड बाई टू, दैट मीन्स वट एवर नंबर वी हैव एंटर, इफ मॉड्यूलस टू इज इक्वल टू जीरो, दैट मीन्स वो अगर उसका रिमाइंडर जीरो है तो वो कौन सा नंबर है एवरीवन? इवन नंबर है। तो आई जस्ट हैव टू डिस्प्ले ऑन द स्क्रीन इट इज इवन नंबर। तो डिस्प्ले करने के लिए कुछ भी मैसेज अगर स्क्रीन पे डिस्प्ले करना है, आई कैन यूज दिस लुक्स पैलेट में जाके सेव ब्लॉक, इट इज इजियर फॉर मी, राइट? तो हम लोग यहाँ पे जाके सेव ब्लॉक जो 2 सेकंड वाला है ना, हम लोग वो वाला यूज करेंगे। वी विल बी यूजिंग दिस सेव ब्लॉक फॉर 2 सेकंड। ओके, नाउ वी डोंट हैव टू से हेलो हाय। ओके, वी हैव टू जस्ट से इवन नंबर फॉर 2 सेकेंड और मे बी फॉर 3 सेकेंड, यू कैन कीप इट वट एवर टाइम यू वॉन्ट। एंड फॉर द एल्स कंडीशन, अगर वो जीरो नहीं है रिमाइंडर, मतलब रिमाइंडर विल बी वन, अगर रिमाइंडर वन है तो वो कौन सा है? इट इज ऑड नंबर, कैन राइट इट फॉर 3 सेकेंड। हो गया हमारा प्रोग्राम, इट इज इजी। ओके, आपको ऐसे सुनने में लगता है कि वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, बट इट इज व्हेन यू सिट एंड डू इट, एक एक स्टेप आपको सोच सोच के करना है कि ये लॉजिक है तो ये हो सकता है, अगर ये नहीं तो ये भी हो सकता है, राइट? सो प्रोग्रामिंग इज मेड लाइक दैट ओनली। द लैपटॉप विच यू आर यूजिंग, द मोबाइल फोन विच यू आर यूजिंग, एवरीथिंग इन योर हाउस, वट एवर डिवाइसेज यू आर यूजिंग, द वॉशिंग मशीन, द एयर कंडीशन, स्मार्ट टीवी, हाउ दे आर मेड? दे आर मेड यूजिंग प्रोग्रामिंग ओनली। एग्जाम्पल, एयर कंडीशन, यू सेट द टेम्परेचर, यू सेट के 24 हो गया तो यू कैन सेट द फैन स्पीड ऑल्सो। सो ऑल दिस थिंग इज अ प्रोग्राम। ओके, क्लियर एवरीबडी? सेम वे यहाँ पे भी हम लोगों ने सिंपल सा प्रोग्राम किया है, वेदर नंबर इज ऑड और इवन। अभी इसको चेक करेंगे। ओके, व्हेन दिस स्प्राइट इज क्लिक, सो कैन आई गेट द ऑड एंड इवन? अगर मैं कहीं और क्लिक करूंगी, अगर ग्रीन फ्लैग को क्लिक करूंगी, नहीं, आई विल नॉट गेट द आउटपुट। सो आई हैव टू क्लिक ऑन द ब्लॉक। सी, इफ आई क्लिक ऑन द ब्लॉक, इमीजिएटली आई एम गेटिंग द ऑप्शन ऑफ एंटरिंग द नंबर। सो नाउ आई कैन एंटर एनी नंबर, से 89। कैन समबडी से 89 कौन सा नंबर है, ऑड और इवन? कैन एनीवन से? यू कैन जस्ट answer to your teacher, whoever is present over there. Okay, 89 is an odd number, so let's check. Yes, it is an odd number, because 89 if you divide by 2, ek remainder bachega, number 1 will be the remainder. Okay, so that is the odd number because we have placed it in the else condition. Agar remainder 0 nahi hai to jo bhi hoga wo else mein jayega, else matlab odd number. Clear everyone till here? Any doubt so far? सबको समझा? ओके, आई विल जस्ट क्विकली टेक अ डाउट सेशन। इफ यू हैव एनी डाउट, यू कैन जस्ट आस्क योर टीचर टू यू नो अनम्यूट, यू कैन रेज योर हैंड। एनीवन हैव एनी डाउट? यस, एनीबडी एनी डाउट? यू कैन रेज योर हैंड, आस्क योर टीचर टू यू नो अनम्यूट। ओके, नो डाउट? That's great. Okay.
प्लीज गो होम प्रैक्टिस. अगर आप कंप्यूटर लैब में हो कर सकते हो. टीचर्स यू कैन जस्ट गिव योर स्टूडेंट यू नो इफ यू कैन गिव स्टूडेंट कंप्यूटर टू डू इट अलोंग विथ मी इन द क्लास दैट इज ऑल्सो अ गुड ऑप्शन. वी कैन डू इट दैट वे ऑल्सो. फाइन नाउ ओके लेट्स बैक टू प्रोग्राम. ये हो गया हमारा. अभी हम लोग करेंगे किलोग्राम टू ग्राम का प्रोग्राम. तो ये वाला ब्लॉक हमारा यहाँ पे है. यू हैव टू क्लिक ऑन दैट स्प्राइट. अभी ये खाली है ये वाला स्प्राइट का प्रोग्राम. इवेंट ब्लॉक में जाके वी हैव टू यूज द सेम इवेंट ब्लॉक व्हेन दिस स्प्राइट इज क्लिक्ड. तो नाउ व्हाट शुड हैपन व्हेन दिस स्प्राइट इज क्लिक. या ये तो बहुत ही सिंपल है. यहाँ पे दो कंडीशन है ही नहीं. हमको सिर्फ जो भी नंबर यूजर ने दिया वी हैव टू कन्वर्ट इनटू द ग्राम. ओके तो फर्स्ट वी हैव टू टेक द नंबर फ्रॉम द यूजर. सो वी विल यूज दिस आस्क वाला ब्लॉक. Ask enter number in kilogram. See, यहाँ पे आई एम आस्किंग एंटर नंबर इन किलोग्राम बिकॉज वी आर कन्वर्टिंग किलोग्राम टू ग्राम. ओके नाउ वट आई हैव टू डू वट एवर नंबर यूजर हैव एंटर इन टू द किलोग्राम. सपोज आई एम सेइंग दैट आई हैव 2 kg. अभी मुझे उसको ग्राम में कन्वर्ट करना है. तो किलोग्राम इज अ बिगर नंबर. तो उसको बड़ा नंबर बनाने के लिए स्मॉल नंबर टू बिगर नंबर इफ यू वॉन्ट टू मेक इट. किलोग्राम इज अ बिगर यूनिट. नंबर इज अ स्मॉल. नाउ यू वॉन्ट टू मेक इट टू अ स्मॉलर यूनिट. ओके तो उसको मल्टीप्लाई करना पड़ता है. ओके तो नाउ वट इज रिलेशन बिटवीन किलोग्राम एंड ग्राम. 1 kg इज इक्वल टू 1000 ग्राम. ओके तो कैसे करेंगे देखो. अभी यूजर ने जो भी आंसर दिया है दैट आंसर आई विल हैव टू मल्टीप्लाई विथ 1000. ऑपरेटर्स में जाना है मल्टीप्लीकेशन के लिए. ये जो स्टार साइन है ना यहाँ पे कैन यू सी एवरीबडी. दिस स्टार साइन सेज इट्स अ मल्टीप्लीकेशन. सो नाउ विच टू नंबर आई हैव टू मल्टीप्लाई दिस आंसर वट एवर किलोग्राम यूजर हैव एंटर्ड दैट मल्टीप्लाई बाय 1000. सो 1000 तो मैं खुद से लिख सकती हूँ बिकॉज वो फिक्स है. सी वट एवर थिंग्स आर फिक्सड यू कैन टाइप इट मैन्युअली. बट जो भी चीज फिक्स नहीं है यूजर कैन एंटर एनी किलोग्राम राइट. मुझे अगर 5 किलोग्राम चेक करना है किसी को 2.75 किलोग्राम चेक करना है तो सबका अलग अलग नंबर रहेगा. सो दिस इज नॉट फिक्स. सो देयर यू हैव टू यूज वेरिएबल. ये फिक्स है. नाउ दिस वट एवर आंसर विल कम दैट इज माय ग्राम. ओके तो अभी उसको डिस्प्ले कैसे करेंगे स्क्रीन पे विद द हेल्प ऑफ सेव ब्लॉक. ओके सो आई एम जस्ट सिंपली टेकिंग दिस ब्लॉक सेव. ये वाला आंसर वी डोंट हैव टू डिस्प्ले हेलो. सो ये वट एवर आंसर मल्टीप्लाई करके मल्टीप्लीकेशन के बाद हमको मिलेगा दैट वी हैव टू डिस्प्ले ऑन द स्क्रीन. ओके जस्ट हैव अ लुक एट द स्क्रीन फर्स्ट. आई एम जस्ट क्लिकिंग ऑन दिस बटन. इट इज आस्किंग मी एंटर नंबर इन किलोग्राम. नाउ से आई वांट टू चेक 7.457 किलो. आई हैव दिस मेनी किलोग्राम. आई वांट टू कन्वर्ट इनटू द ग्राम. ओके सो आई क्लिक्ड ऑन एंटर. इट इज गिविंग मी नंबर 7457. इट इज राइट बट डू आई नो वॉट यूनिट इट इज. आई शुड नो ना. सो उसके पीछे लिख के आना चाहिए ग्राम. ओके तो हाउ विल यू डू दैट थिंग. सो हियर इन द ऑपरेटर यू हैव ऑप्शन कॉल्ड एज अ जॉइन. कैन यू सी द जॉइन ब्लॉक इज गिवन. दे हैव रिटन जॉइन एप्पल एंड बनाना. सो इफ यू डू यू नो लाइक दिस इट इज जॉइनिंग द टू नंबर. आई मीन वट एवर थिंग यू राइट इट टूगेदर इट्स जस्ट जॉइनिंग इट. सो आई वॉन्ट टू जॉइन दिस कैलकुलेशन. उसके पीछे क्या लिखना है आपको यूनिट लिखना है. सो ग्राम इज माई यूनिट. After all the calculation, it is converting into the gram. So that unit should come behind, right? Number ke piche wo unit likhke aana chahiye, right, everyone? So that unit we are writing along with it. So let's see how it is coming now. Now if I click on this, it is asking enter number into the kilogram. So say I enter 4.25 kilogram. Okay. Now, okay, it says 4250 gram now. क्लियर एवरी वन. यहाँ पे स्पेस नहीं था. इफ यू वॉन्ट टू गिव अ स्पेस जी के पहले यू कैन जस्ट एंटर द स्पेस. द स्मार्ट वे टू डू इट. लेट्स चेक स्पेस आ रहा है क्या. नाउ आई एम राइटिंग 2 kg. सो इट सेज 2000 ग्राम. क्लियर एवरी वन. कोई भी डाउट है किसी को. हम लोगों ने अभी तक इवन ऑड एंड किलोग्राम टू ग्राम किया है. दिस 3 buttons वी विल कंटिन्यू नेक्स्ट क्लास. ओके एवरीबडी एनी डाउट एनी वन टिल नाउ. सबका अलग अलग कन्वर्जन है. किलोग्राम टू ग्राम के लिए वी हैड टू यू नो मल्टीप्लाई विद 1000. देन ग्राम टू किलोग्राम के लिए वी हैव टू डिवाइड बाय 1000. वैसे अलग अलग यूनिट होता है सबका.
इंचीज टू सेंटीमीटर का अलग रिलेशन है, सेंटीमीटर टू इंचीज का अलग है, वैसे सबका अलग अलग रिलेशन है. सो बेस्ड ऑन दैट यू कैन यू नो राइट दैट कन्वर्जन एंड यू कैन प्रिपेयर द ब्लॉक एंड आप पीछे से ऐसे आराम से चेक कर सकते हो. ठीक है, हो गया, सबका क्लियर डाउट होगा तो यू कैन आस्क नेक्स्ट क्लास, यू कैन राइट डाउन द डाउट इफ यू वॉन्ट. घर पे जाके प्रैक्टिस कर सकते हो तो वेरी गुड, यू कैन गो होम एंड प्रैक्टिस इट. ओके एवरीवन, सो वी आर डन फॉर द डे, हैव अ नाइस वीक, सी यू नेक्स्ट क्लास एवरीवन, बाय.